अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्रॉम गुजर खान। आज हम अपना बाइक टूर स्टार्ट कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली सुबह सुबह जो है ना बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई थी। जैसा कि आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं, पूरा क्लाउडी वेदर है। पिछले दिनों में मौसम बिल्कुल क्लियर था। आज हमने बाइक टूर स्टार्ट करना था और आज ही सुबह सुबह बारिश शुरू हो गई। खैर, तो बारिश अभी रुकी है और अभी हम कुछ ही देर में यहाँ से निकलते हैं। ये मेरी छोटी सी प्रिपरेशन है। बाइक के अंदर बहुत ज़्यादा अल्ट्रेशन नहीं करवाई हुई। होपफुली इसके साथ ही हमारा ये एमेच्योर बाइक टूर जो है वो सक्सेसफुल होगा। लेकिन ये पीछे मैंने बैग अपना बैकपैक जो है ना, ये इसको मैंने बांध दी अच्छे तरीके से, जिसमें ज़्यादातर कपड़े हैं और एक स्लीपिंग बैग है। और इसके अलावा कुछ बाइक के गियर्स हैं, गोप्रो गियर्स हैं और हेलमेट। और इसके अलावा एक मेरे पास शोल्डर पैक होगा जिसके अंदर चार्जिंग डिवाइसेस वर्क होंगी। वक्त की कमी की वजह से रावलपिंडी से गिलगित तक का सफ़र हम बस पे कवर करेंगे और वहाँ से आगे नॉर्दर्न एरियाज हम बाइक्स पे एक्सप्लोर करेंगे। अभी हम पीरवदाई बस स्टॉप पे पहुंचे हैं। यहाँ से हम अपने बाइक्स बस पे लोड करेंगे और गिलगित तक का सफ़र बस में कवर करेंगे। चलो जाओ ना, मैं तो अपने पास जाया चलो ऊपर जाओ यार। अरे भाई तुम खुद जाओ यार, बस आ जाओ यार। ये बाइक यहाँ से हम बस के ऊपर लोड करेंगे और खुद हम बस में जाएंगे गिलगित तक और उधर से आगे फिर हम बाइक से उतार के तो अगला टूर करेंगे। ये देखें, हमारा बाइक जो है बस के ऊपर जा रहे हैं। तो मुनीब ऊपर चढ़ गए। कैसे पकड़ो, एक पीछे से अच्छा, एक बंदा पीछे से आ जाएगा। ए हां एड़ा ले तुम जाओ तो ले का एड़ा ही।
तकरीबन 22 घंटे की ट्रैवलिंग के बाद आज दोपहर में हम गिलगित पहुंचे थे। बाइक्स ऑफलोड करने के बाद हमने एक होटल में चेक इन किया है गिलगित में, और अभी मैं गिलगित की एंट्रेंस पे खड़ा हुआ हूँ। मेरे सामने वेलकम टू गिलगित है और इसकी बैकग्राउंड में खूबसूरत माउंटेन पीक्स नज़र आ रही हैं, स्नो कवर्ड। मौसम इस वक्त अच्छा है, लेकिन आज शाम में बारिश की भी प्रेडिक्शन है। दोपहर को यहाँ पर हम पहुँचे थे। काफ़ी थका देने वाला सफ़र था, क्योंकि हमने रावलपिंडी से गिलगित का सफ़र बाई बस किया है, जो कि अच्छा ही फैसला था, क्योंकि वो बहुत लंबा सफ़र था एक तो, और दूसरा रोड कंडीशन बहुत ही ख़राब थी। कल हमने पिंडी से स्टार्ट किया था, मानसरा में स्टे किया, और उसके बाद फिर हम बशाम रुके थोड़ी देर। फिर बशाम से हमें कॉन्वॉय ने की सूरत के अंदर कोई 15-20 गाड़ियाँ बड़ी बड़ी जो बसेस थी, वो उनके साथ हमने ट्रैवल किया। ये गिलगित का सिटी सेंटर शुरू हो गया। अब ये राइट लेफ्ट दुकानें चल रही होंगी, होटल्स हैं, लॉजेस हैं, रिपेयर शॉप्स हैं बहुत सारी। छोटा मोटा मसला होता है जो रोड्स में परेशानी नहीं होती। ये पार्क होटल हमने आज के लिए यहाँ पर कमरा बुक किया है पार्क होटल में, और ये उसके सामने एक कोयटा फूड शनवारी सेंटर था, जहाँ पर हमने कहा इधर से खाना खाते हैं। और अभी हमने मटन कढ़ाई ऑर्डर की है, जो कि अभी तैयार हो रही है। और ये देखें, ज़बरदस्त किस्म की मटन कढ़ाई हमारी तैयार हो रही है। मटन शनवारी कढ़ाई स्पेशल। पहले इसके अंदर गोश्त को इन्होंने प्रेशर कुकर में पकाया है, और उसके बाद कढ़ाई के अंदर जो है ना ज़बरदस्त किस्म की। आपका नाम क्या है? शेफ नादिर। नादिर शेफ। नादिर। ये थोड़ा नमक चेक करेंगे। ठीक, नमक टेस्ट करते हैं इसका जी। और अल्लाह बहुत गर्म है, थोड़ा सा तेज़ है नमक। हाँ, थोड़ा सा तेज़ है, लेकिन ठीक है। हैं? अभी नहीं, बोतल की जरूरत। ये रहता है सर हमारे ये जी हमारा खाना आ गया, मज़े मज़े की गरम जो है रोटियां आ गई हैं, सलाद है, रायता है, और ये स्पेशल मटन कढ़ाई। भूख बहुत लगी हुई है सुबह से, तो आज के दिन का शाम का खाना स्टार्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह खाना खाने के बाद बहुत ही खाना मज़े का था। खाने के बाद अब हमने ऑर्डर किया है कावा, और ये साथ उसके
गुड़ वाला कावा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह।